अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे और आपको वेलकम करता हूं अपने चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो में। तो आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा एक्टिफेड पी सिरप और एक्टिफेड डीएम सिरप के बारे में कि इन दोनों में बेसिक फ़र्क क्या है, इन दोनों को किन किन मसाइल या बीमारियों के लिए यूज़ करवाया जाता है, तरीक़ा इस्तेमाल या इनकी डोजेज क्या है, यानी बच्चों और बड़ों में कितनी मिकदार में इनको यूज़ करवाया जाता है। तो डिटेल में जाने से पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो मेरे चैनल पे न्यू हैं वो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहले बात कर लेते हैं एक्टिफेड पी सिरप के बारे में। तो इसकी कंपोजिशन में ट्राइप्रोलिटीन HCl, सीडोएफिड्रीन और पैरास्टामोल शामिल किया गया है। कंपनी की बात करें तो इसे GSK यानी ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन कंपनी तैयार करती है। प्राइस की बात करें तो ये 200 रुपीज़ में 90 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। यूजेस की बात करें तो यानी इसको किन किन मसाइल के लिए यूज़ करवाया जाता है, तो इसका इस्तेमाल 2 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों में होने वाले बुखार, सर दर्द और जिस्म के दर्द को दूर करने के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम, नाक से पानी बहना या नाक का बंद हो जाना वगैरह के मसाइल को कंट्रोल करने के लिए भी यूज़ करवाया जाता है। एक्टिफेड पी सिरप की डोजेज की बात करें यानी इसे बच्चों में कितनी मिकदार में यूज़ करवाया जाता है, तो इसका इस्तेमाल 2 साल से 5 साल तक आधा से 1 चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा और 6 साल से 12 साल तक 1 से 1.5 चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा या अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। अब बात कर लेते हैं एक्टिफेड डीएम सिरप के बारे में। तो इसकी कंपोजिशन में ट्राइप्रोलिडीन HCl, सीडोएफिड्रीन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड शामिल किया गया है। कंपनी की बात करें तो इसे भी GSK कंपनी तैयार करती है। प्राइस की बात करें तो ये भी 200 रुपीज़ में 90 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। यूजेस की बात की जाए यानी इसको किन किन मसाइल या बीमारियों के लिए यूज़ करवाया जाता है, तो इसका इस्तेमाल बड़ों और बच्चों में होने वाली खुश्क खांसी, नाक की बंदिश, गले में दर्द और गले में खराश का होना, अचानक और बार बार उठने वाली खुश्क खांसी को ट्रीट करने के लिए बहुत मुफीद है। एक्टिफेड डीएम सिरप की अगर डोजेज की बात करें यानी बड़ों और बच्चों में कितनी मिकदार में यूज़ करवाया जाता है, तो इसका इस्तेमाल बड़ों और 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए 2 चाय के चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा रोज़ाना, 6 साल से 12 साल तक 1 चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा रोज़ाना, 2 साल से 5 साल तक आधा चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा रोज़ाना और 2 साल से कम उम्र बच्चों में इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से रजू करें। तो व्यूवर्स, ये थी तमाम इन्फॉर्मेशन जो एक्टिफेड पी सिरप और एक्टिफेड डीएम सिरप के बारे में थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।